राम राम भाइयों, मैं हूँ जयदीप जाट आपके अपने आगरा से। आज मैं आपको आगरा मेट्रो का अपडेट देने जा रहा हूँ, तो चलिए व्लॉग स्टार्ट करते हैं। भाइयों, ताज ईस्ट गेट से बसई स्टेशन के बीच में टोटल 22 पिलर हैं और यूपी एमआरसी इन 22 पिलर में से एक पिलर को छोड़ के 21 पिलर पर पियर कैप रख चुकी है। अब जल्द ही यूपी एमआरसी इन पिलर पर यू गटर रखना शुरू करेगी। बसई स्टेशन में भी यूपीएमआरसी ने हॉरिजॉन्टल बीम का काम पूरा कर लिया है। अब इन हॉरिजॉन्टल बीम पर टी गर्डर रखने का काम शुरू करने वाली है यूपीएमआरसी। भाइयों, एक गर्व करने वाली बात अपने भाई आगरा वासियों के साथ शेयर कर रहा हूँ। अपना आगरा पूरे विश्व में तेजी से ग्रो करने वाले शहरों की लिस्ट में दूसरे नंबर पर है। पहले नंबर पर सूरत है। नागपुर, बेंगलोर, चेन्नई जैसे शहर भी अपने आगरा से पीछे हैं। भाइयों, बसई स्टेशन और फतेहाबाद स्टेशन के बीच में कुल 27 पिलर हैं और इन 27 पिलर में से एक पिलर पर पियर कैप रखा गया है और यूपीएमआरसी 6 पिलर पर पियर कैप रखने के लिए 6 पिलर पर रिंग लगा चुकी है। जल्दी ही इन पर पियर कैप रखे जाएंगे।
यूपी एमआरस आगरा मेट्रो डिपो की बाउंड्री वॉल लगाने का काम लगभग पूरा कर चुकी है। डिपो में अब तेजी से टीन शेड बनाने का काम जारी है। 2 से 3 महीने में टीन शेड बनाने का काम भी पूरा कर लेगी यूपी एमआरस। और कास्टिंग यार्ड में भी पियर कैप, टी गडर और यू गडर कास्ट करने का काम भी तेजी से किया जा रहा है। भाइयों, हो सके तो चैनल को सब्सक्राइब भी कर लिया करें। भाई चलो तो वीडियो को यहीं समाप्त करते हैं।